वालेकुम। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अच्छा, मैं आज आपको ना ये रजिक सिरप के बारे में बताने लगा। ये जो रजिक सिरप है ना, इसका फार्मूला होता है सिट्रीजीन डाईहाइड्रोक्लोराइड। ठीक है, चेरी फ्लेवर में होता है। बच्चे इजीली इसे इनटेक कर सकते हैं। ठीक है, तो ये नज़ला, ज़ुकाम, बार बार छींकी आना, नाक से पानी बहना, आँखों में ख़ारिश, आँखों से पानी बहना, ठीक है, जल्द की ख़ारिश, सोजिश वगैरह सभी के लिए ना ये इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा ये सीडीसी क्रोनिक डिजीज़ जो होती है ना, मतलब कोई अगर किसी को डस्ट एलर्जी है या जैसे ये कोई गंदम की कटाई के दिन आने शुरू हो गया ना, इसीलिए इसकी वजह से ना बच्चे काफ़ी नज़ले ज़ुकाम का शिकार हो जाते हैं। तो यहाँ कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनको बार बार नज़ला, ज़ुकाम, बुखार होता रहता है। ठीक है, ये उनको आप पिला सकते हैं। ठीक है, इसकी डोज़ 2 से 6 साल के अगर उसके दरमियान में बच्चे हैं ना, उनको 1 चाय का चम्मच देना है। ठीक है, तो अगर 6 साल से बड़े हैं तो उनको 2 एक टाइम। अगर बच्चे ज़्यादा नींद वगैरह का शिकार, नींद आती है उनको, तो सिर्फ रात टाइम दिया करना है। इंशाल्लाह पुरानी से पुरानी खांसी भी इसके साथ बिल्कुल ठीक हो जाएगी। लेकिन ये है कि ये रूटीन वाइज इस्तेमाल होना, ये नहीं कि आज पिला दिया, कल को छोड़ दिया, परसों को पिला दिया, ऐसे नहीं। रूटीन के साथ पिलाना पड़ेगा आपको। जज़ाकल्लाह।